मामा ये किस चीज का आवाज आ रहा है? यार ये स्टीयरिंग का आवाज है ना, ये पूरा डब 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 करके बज रहा है गाड़ी। मिराज मिराज का मसला होएगा तो चेक कर लेगा, बाकी स्टीयरिंग का मसला हुआ तो फिर बाहर भेजेगा खोल के, तो बोल्ट खोल के ना। मामा कितना खर्चा आएगा? यार खर्चा मचेगा, अभी बात नहीं करो, अभी जरा खोलेगा चेक करेगा पार्ट ट्रेस। मामा पैसा नहीं है ना मेरे पास, पैसा नहीं है। पैसा नहीं है तो फिर कह रहे कोई मसला नहीं है, गाड़ी खड़ी करके जाओ इधर पे।